जी, पहले आपका ट्रीटमेंट चल रहा था जी। अब आपके हस्बैंड आए जी। आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है सर। हाँ जी। हमारा आराम मिला, हमको अच्छा हुआ है, तो फिर ये सोचे हम भी करा लें अपना, हम भी ठीक हो जाएं। जी, कैसा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है सर। मुझे तो आज दूसरा ही दिन है। दूसरा ही दिन है। दूसरे दिन में ही मुझे 70% तक आराम हो गया जी है। जी, तो किसी तरीके की हमने कोई इंजेक्शन तो नहीं लगाया आपको? नहीं कोई तो आप इंजेक्शन। क्या कहेंगे हमारे बारे में, जो लोग और परेशान हैं? हम तो ये चाहेंगे कि जितने लोग हैं, इस जो भी समस्या है आपके यहाँ आए हाँ। और सारी समस्या का समाधान हो जाएगा। और यहाँ आके मुझे बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा। हो सकता है मैं 1-2 पेशेंट को और ले आऊँगा आपके पास। तो कोई बात नहीं है, लेकर आइएगा आप और ऐसे रहिएगा, खुश रहिएगा। जो भी हमारी वीडियोस देखते हैं तो आप शेयर करिएगा। जी जी जिस पर भी आप देख रहे हैं, स्टार भैया भी